अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद सऊद अहमद और आप हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज अरम मसूद ऑफिशियल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इंजन के अंदर इग्निशन पॉइंट रिडक्शन और मिसफायरिंग बेसिकली ये क्या होता है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, नीचे बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर लें और हमारा फेसबुक पेज लाइक कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आसानी से आप तक पहुंच सके। तो नाज़रीन, अगर हम इंजन की बात करें तो इंजन के अंदर अगर गैस इंजन की हम बात करें तो उसके अंदर हमारा इग्निशन पॉइंट रिडक्शन की वार्निंग शो हो रही होती है डिस्प्ले पे। बेसिकली जब भी इंजन के अंदर हमारी इग्निशन स्पार्क प्लग से जो स्पार्किंग है, जो प्लग का जो इग्निशन है, अगर वो प्रॉपर नहीं हो रही तो उस वजह से हमारी वार्निंग आएगी इग्निशन पॉइंट रिडक्शन से। अब ये किस वजह से नहीं हो सकती, इसमें क्या प्रॉब्लम आ सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हमारी जो इग्निशन कॉइल है अगर वो फॉल्टी है या उसके वोल्टेज कम है, आउटपुट पे वोल्टेज कम शो हो रहे हैं, अब वो जब कम वोल्टेज आएंगे तो उससे क्या होगा, उससे जो स्पार्क प्लग की स्पार्किंग है वो हमारी कम होगी। अब जब वो कम होगी तो उस वजह से भी हमारी इग्निशन के अंदर इशू आएगा। दूसरा, इसमें अगर हमारी इग्निशन लीड फॉल्टी है फिर भी हमारे वोल्टेज जो है वो लीकेज हो रहे हैं, हमारे जो वोल्ट्स की लीकेज की वजह से हमारे वोल्ट्स ही प्रॉपर नहीं पहुंच रहे, तब इग्निशन हमारी प्रॉपर नहीं होगी। तीसरे इसमें आता है स्पार्क प्लग। अगर हमारा स्पार्क प्लग जो है वो भी फॉल्टी है, जो उसके पॉइंट्स पे टिप्स पे कार्बन आ गई है या उसकी लाइफ पूरी हो गई है, वो वीक हो चुका है, तो फिर भी वो प्रॉपर जो है वो इग्नेट नहीं होगा और जिस वजह से हमारा जो है इग्निशन प्रॉपर नहीं होगी तो हमें ये शो हो रहा होगा कि हमारी जो है वो इग्निशन रिडक्शन शो हो रही होगी कि हमारी जो इग्निशन हो रही है वो सही नहीं हो रही। इसमें एक चीज़ फ्यूल भी है। अगर आपका जो फ्यूल की क्वालिटी है, जो फ्यूल है, अगर हम गैस इंजन की बात करें तो एयर और गैस की जो मिक्सचर है वो हमारा फ्यूल जो है उसका टेम्परेचर ज़्यादा है, कम है, या फ्यूल की क्वालिटी सही नहीं है, तो उस वजह से भी क्या है कि हमारी जो है वो इग्निशन प्रोडक्शन आएगी, क्योंकि हमारी जो है वो इग्निशन सही नहीं हो रही। तो बेसिकली अगर हम इसके अलावा बात करें मिसफायरिंग की, तो बेसिकली जो मिसफायरिंग है, मिसफायर का मतलब होता है कि जो इंजन के अंदर एक फायरिंग आर्डर है जिसमें अगर एक 15 सिलेंडर, 20 सिलेंडर, 10 सिलेंडर, 4 सिलेंडर, 3 सिलेंडर, जितने सिलेंडर इंजन है उसके एक फायरिंग आर्डर होता है कि किस आर्डर पे जाके किस सिलेंडर ने फायर होना है, उसके अंदर कंबस्टन होनी है और उसके अंदर इग्निशन होनी है, उसने जो है वो अपना स्ट्रोक जो है वो पूरा करना है। तो बेसिकली क्या होता है कि जब हमारी इग्निशन प्रॉपर नहीं होती, जब इग्निशन नहीं प्रॉपर होती, हमारा फ्यूल जो है उसमें क्वालिटी का इश्यू है। अगर हम किसी भी इंजन की बात करें, पेट्रोल इंजन की बात करें, डीजल इंजन की बात करें, गैस इंजन की बात करें, उसमें अगर हमारा जो फ्यूल है वो सही बर्न नहीं हो रहा, अब सही फ्यूल बर्न नहीं होगा तो उससे क्या होगा कि उसका जो पूरा इंजन का जो पूरा स्ट्रोक है वो पूरा नहीं होगा। इंजन अपना जब पूरा स्ट्रोक नहीं होगा, फ्यूल सही माने में उसके अंदर जलेगा नहीं, सिलेंडर के अंदर फ्यूल की कंबस्टन वो सही नहीं होगी, तो उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि हमारी जो फायरिंग है वो कंबस्टन है वो प्रॉपर नहीं हो रही और हमारे जो है इंजन के अंदर जो है वो सिलेंडर के अंदर जो पावर है वो सही तौर पे पैदा नहीं हो रही, इंजन हमारा जो है वो कम पावर बना रहा है, तो उससे क्या होगा कि मिसफायरिंग होगी। मिसफायरिंग से जो है वो इंजन की जो प्रॉपर जब पूरी फायरिंग आर्डर पूरे नहीं होंगे तो इंजन को जो है वो पावर लॉस करेगा, इंजन की वो पूरी पावर नहीं होगी, इंजन की पावर ड्रॉप हो जाएगी। तो इसमें हमारी जो इग्निशन है, अगर हम गैस इंजन की बात करें उसमें भी प्रॉब्लम आएगा, तब भी मिसफायर कर सकता है। अगर हमारा फ्यूल जो है उसके अंदर इश्यू है, जो एयर और फ्यूल का आपस में मिक्सचर है वो लीन है या रिच है, मीन्स कि अगर हमारा पेट्रोल या डीजल या गैस की क्वांटिटी ज़्यादा है
एयर कम है तो वो लीन होगा। अगर हमारा जो है वो गैस, पेट्रोल, डीज़ल वो कम है और एयर ज़्यादा है तो वो लीन होगा। अगर एयर, पेट्रोल, डीज़ल जो है वो ज़्यादा होंगे, एयर कम होगी तो वो रिच होगा। तो उस सूरत में भी जो है हमारी जो है वो फायरिंग सही नहीं होगी और इंजन मिसफायर करेगा। तो उम्मीद है कि ये इंट्रोडक्शन जो है बेसिक वो आपको पसंद होगा। अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।